दोस्तों, क्या आपको भी किसी को योनिंग करते देखकर योनिंग करने का मन करता है? कि आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? योनिंग एक इनवॉलंटरी रिफ्लेक्स एक्शन है जिससे हमारा मुंह वाइडली ओपन होकर लंग्स में बहुत सारी एयर भरता है और फिर उसी एयर को एक्सहेल भी कर देता है। योनिंग का प्रोसेस ह्यूमंस और एनिमल्स दोनों में ही कंटेजियस है। मतलब अगर आप किसी को योनिंग करते हुए देखते हैं तो आपको भी योनिंग करने का मन होता है। और दोस्तों, एक स्टडी के मुताबिक ये माना गया है कि एक अच्छी बात है। कंटेजियस योनिंग से बॉन्डिंग और एम्पैथी दोनों ही रिफ्लेक्ट होते हैं। जैसे बहुत से लोगों को किसी को रोते हुए देखकर रोना आ जाता है या किसी को हंसते हुए देखकर हंसना आ जाता है, और ये योनिंग भी इन्हीं की तरह ही होती है। कि आपको वीडियो देख के योनिंग करने का मन हुआ? कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं।